तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में छींक आने के बाद क्या कहना जिस्मानी और ज़हनी सुकून का सबब बताया गया है? ए. अल्हम्दुलिल्लाह, बी. सुब्हानल्लाह, सी. अस्तगफिरुल्लाह। दुरुस्त जवाब ए. अल्हम्दुलिल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी को छींक आए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे। बुखारी। अल्हम्दुलिल्लाह कहना शुक्र इलाही है जो दिल को इत्मीनान देता है। कुरान में फरमाया गया, अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और ज्यादा दूंगा। सूरतुल इब्राहीम आयत 7। शुक्र आसाबी सुकून, ज़हनी मुस्बत सोच और दिल की सेहत पर अच्छा असर डालता है।